मैं फिर खराटे ले रहा था। एसी बंद कर दो। क्यों? खराटे ज्यादा लेता हूँ। इट्स ओके। मुझे जगा दिया करो। नींद खराब होगी। आई ट्राइड बट सॉरी। हाँ, तुमने कल नाज़िया के घर देखा था? उसका हस्बैंड सबके सामने कितना चिल्ला रहा था उस पर। कितनी एम्बैरेस लग रही थी वो। हाँ। तुमने मुझ पर कभी इतना शाउट नहीं किया। फिर खराटे चलेंगे। सो जा। थैंक यू। अब इंसान कोई मशीन तो है नहीं जो परफेक्ट हो। हमारा एसी कमरा ठंडा करके बिल तो 30% कम कर देगा। हाँ, अगर शौहर के खराटे कम ना हो तो संभाल लेना। कैनवुड, खुश रहो।